किसी जंगल में एक टुनटुनी चिड़िया अपनी बेटी के साथ रहा करती थी। इस साल जंगल में बहुत कड़ाके की गर्मी पड़ रही थी। वह टुनटुनी चिड़िया बहुत ही गरीब थी। उसकी बेटी अपनी माँ से कहती है, माँ हम अमीर क्यों नहीं हैं? हमारे घर में लोगों की तरह एसी और ठंडा करने वाली मशीन क्यों नहीं है? हमारे सारे पड़ोसियों के घर में ठंडा करने वाली मशीन है, रूम कूलर है, और हमारे घर में तो एक पंखा तक नहीं है। मेरी सारी सहेलियाँ क्लास में मेरा मजाक उड़ाती हैं। अपनी बेटी के मुंह से ये सारी बातें सुनकर टुनटुनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहती है, बेटी हमें हर हाल में ऊपर वाले का धन्यवाद करना चाहिए। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिनके पास 2 वक्त के खाने के तक के पैसे नहीं होते। हमें तो ऊपर वाले का लाख धन्यवाद करना चाहिए कि वो हमें भरपेट खाना दे रहा है। और अभी हमारे हालात ऐसे हैं तो क्या हुआ? तुम पढ़ लिख जाओ, हो सकता है ऊपर वाला कोई चमत्कार कर दे और हमारे हालात बदल जाएं। टुनटुनी चिड़िया ऐसी ही बातें करके अपनी बेटी के गुस्से को शांत कर दिया करती थी, लेकिन वो खुद भी जानती थी कि इस कड़ी गर्मी में बगैर पंखे के रहना बहुत मुश्किल है। उसके घर के सामने एक प्रिया कवि रहती थी। वे हमेशा टुनटुनी चिड़िया और उसकी बेटी को गरीबी का ताना दिया करती थी और कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती थी। आज काफ़ी दिन बाद प्रिया कवि टुनटुनी चिड़िया के घर आई थी और उससे कह रही थी, हाय हाय टुनटुनी, तू किस तरह इस कबाड़ खाने में रहती है? ना पंखा है ना ठंडा करने वाली मशीन। मेरे घर में तो 2 ठंडा करने वाली मशीनें हैं। टुनटुनी, लगता है तेरे नसीब में तो ठंडा करने वाली मशीन लिखी ही नहीं है। कभी तो मेरे घर में आके बैठ जाया कर, तुझे भी पता चल जाए कि एसी की हवा कैसी होती है। तूने तो अपनी पूरी जिंदगी में एसी की हवा कभी खाई ही नहीं होगी। वे टुनटुनी चिड़िया सुंदरी कवि से कहती है, नहीं सुंदरी बहन, हमें तो खुली हवा में रहने की आदत है, एसी और पंखों में हमारा क्या काम। प्रिया कवि टुनटुनी के मुंह से ये बात सुनकर जल जाती है और वहाँ से चली जाती है। और आए दिन टुनटुनी चिड़िया और उसकी बेटी को नीचा दिखाने का मौका ढूंढती रहती है। घर जाकर अपने पति कालू कौवे से भी उनकी खूब शिकायत करती है। बड़े ही नखरे हैं इस टुनटुनी की बच्ची के। मैंने उससे कहा कि मेरे घर में एसी की हवा में आकर बैठ जाया कर, तो मुझे बातें सुनाने लगी कि मुझे नहीं खानी तुम्हारी एसी की हवा। आजकल तो भराई का ज़माना ही नहीं रहा है, गरीबों के भी नखरे हो गए हैं। मुझे क्या, सड़े गर्मी में मैंने तो दया खाकर बोल दिया था उसे, उल्टा मुझे ही बातें सुना रही है। वे कालू कौवा सुंदरी कवि से कहता है, अरे सुंदरी छोड़ो ये सब कुछ और ये बात सुनो, मैं कुछ ऑफिस के काम के लिए कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जा रहा हूँ, तुम अपना ख्याल रखना, ठीक है? फिर अगले ही दिन कालू कौवा शहर से बाहर चला जाता है। अब सुंदरी कवि अपने घर में अकेले ही रहने लगी थी। आज भी वह टुनटुनी चिड़िया के घर आई थी और उसकी गरीबी का मजाक उड़ा रही थी कि अचानक शोर उठने लगता है कि सुंदरी कवि के घर को तोड़ने के लिए सरकार की गाड़ी आई है क्योंकि उसका घर इनलीगल है। ये सारी बातें सुनकर सुंदरी कवि परेशान हो जाती है और अपनी घर की ओर चली जाती है। घर जाकर देखती है तो सरकारी लोग उसका घर तोड़ चुके होते हैं। वो ये सब देखकर रोने लगती है। हे भगवान, ये सब क्या हो गया? अब मैं कहाँ रहूंगी? कालू जी भी यहाँ पर नहीं है। वे सुंदरी कवि बार बार अपने टूटे हुए घर को देखे जा रही थी और बेबसी के आंसू बहा रही थी। टुनटुनी चिड़िया और उसकी बेटी भी सुंदरी का टूटा हुआ घर देखते हैं और उससे दिलासा देते हैं। वे टुनटुनी चिड़िया सुंदरी कवि से कहती है, सुंदरी बहन चलो, तुम मेरे घर चलो। मेरे घर में एसी नहीं है, लेकिन सर छुपाने के लिए छत है और 2 वक्त का खाना है। टुनटुनी चिड़िया की ये बात सुनकर सुंदरी कवि रोने लगती है और कहती है, टुनटुनी मुझे माफ़ कर दो, मैंने हमेशा तुम्हें नीचा दिखाया और तुम्हारी बेइज्जती की, और तुम हो कि आदमी मेरे बुरे वक्त में मेरे काम आ रही हो। अरे सुंदरी, मैंने तुम्हें माफ़ किया और पड़ोसी के काम आते हैं, और इस वक्त तो कालू भाई भी तुम्हारे पास नहीं है, तुम कहाँ रहोगी? वे टुनटुनी चिड़िया सुंदरी कवि को अपने घर ले आती है और सुंदरी कवि का बहुत ख्याल रखती है। टुनटुनी के व्यवहार को देखकर सुंदरी कवि बहुत शर्मिंदा होती है और कुछ ही दिनों बाद कालू कौवा भी वहाँ आ जाता है। कालू कौवा शहर से काफ़ी सारे पैसे कमा कर लाता है, इस कारण वे अपना नया घर खरीद देता है और सुंदरी कवि और कालू कौवा नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। फिर एक दिन सुंदरी कवि टुनटुनी चिड़िया का धन्यवाद करने के लिए टुनटुनी चिड़िया के घर जाती है, लेकिन इस बार प्रिया कवि उसका मजाक उड़ाने नहीं बल्कि उसकी दोस्ती कारण और उसके अच्छे व्यवहार के कारण उससे मिलने के लिए आती है और तोहफे के तौर पर टुनटुनी और उसकी बेटी के लिए घर को ठंडा करने वाली मशीन यानी कि एसी गिफ्ट लेकर आती है। इस गिफ्ट को पाकर टुनटुनी की बेटी तो बहुत ही खुश होती है। यूँ सुंदरी ने आज टुनटुनी और अपने दरमियान के अमीरी और गरीबी के फ़र्क को ख़त्म कर दिया था और सब उसी एसी की हवा में चाय और पकौड़े मिलकर खाते हैं और खुशी खुशी अपने अपने घरों में रहने लगते हैं। गाइस, इस तरह की डेली इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। टुनटुनी चिड़िया ने इस बार 3 अंडे दिए थे और जंगल में बारिशों का मौसम शुरू होने वाला था। अब टुनटुनी चिड़िया को चिंता हो रही थी कि अगर सर्दियों और बारिश का मौसम शुरू हो गया तो मेरे अंडे तो ख़राब हो जाएंगे। फिर टुनटुनी चिड़िया अपने लिए और अपने बच्चों के लिए जल्द से जल्द एक बांस का घर तैयार कर लेती है और उसमें अपने अंडे ले जाकर रख देती है।
टुनटुनी चिड़िया की चिंता अब खत्म हो गई थी, क्योंकि उसने अपने लिए एक पक्के और मजबूत घर का इंतजाम कर लिया था। और उस घर में उसके बच्चे अंडों से भी निकल आते। अपने तीनों बच्चों को अंडे से निकलता देखकर टुनटुनी चिड़िया बहुत खुश होती है। उस दरख्त की एक शाख पे एक आलसी कालू कौवा भी रहता था। उसे न बारिश की चिंता थी और न ही घर की। वे आलसी कौवा तो दूसरों के आश्रय में ही अपनी जिंदगी गुजार रहा था। एक दिन टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे के पास आती है और कालू कौवे से कहती है, कालू भाई, ये कैसी जिंदगी गुजार रहे हो? सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है और बरसात भी हो सकती है। आपने अभी तक अपना पक्का घर नहीं बनाया है, और अगर बारिशें शुरू हो गई तो आप कहाँ रहेंगे? टुनटुनी चिड़िया की ये बात सुनकर कालू कौवा भड़क जाता है और टुनटुनी चिड़िया से इंतहाई बदतमीजी करता है और कहता है, अरे ओ टुनटुनी चिड़िया की बच्ची, तुझे मेरी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब बारिश आएगी जब देखी जाएगी। तूने तो अपना पक्का घर बना लिया है ना, तो रहे उसमें जाके, दूसरे को क्यों उंगली कर रही है? टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे के मुँह से ऐसी बातें सुनकर उदास हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। और कुछ दिन ऐसे ही सुकून और शांति से गुजर जाते हैं और अचानक मौसम बदल जाता है और झमाझम बारिश शुरू हो जाती है। टुनटुनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ अपने घर से बारिश का नज़ारा कर रही होती है और साथ ही साथ ऊपर वाले का धन्यवाद भी कर रही होती है कि इसने सही वक्त पर अपना घर बना लिया था। और यहाँ कालू कौवा तेज बारिश में भीग रहा होता है। आए रे, कोई तो बचाओ, इतनी तेज बारिश हो रही है। ए ऊपर वाले, तुझे मुझ पर रहम नहीं आ रहा? मेरे पास तो रहने के लिए पक्का घर भी नहीं है। अरे रे, अब मैं कहाँ जाऊँ? टुनटुनी चिड़िया तो सही कहती थी। काश मैं उसकी बात मान लेता तो मुझे आज ही दिन देखने नहीं पड़ता। कोई पक्षी भी मुझे अपने घर पे नहीं रखेगा, क्योंकि सब मेरी आदत को जानते हैं। ऐसा करता हूँ, उस बेवकूफ़ टुनटुनी चिड़िया के घर ही चला जाता हूँ। वो मेरी बातों में आ जाएगी और मुझे अपने घर पर रख लेगी। फिर कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया के घर जाता है और टुनटुनी चिड़िया से कहता है, टुनटुनी बहन, मुझे अपने घर में रख लो। तुमने सही कहा था, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी। और देखो, आज मैं बारिश में भीग रहा हूँ और मुझे बहुत ठंड भी लग रही है। फिर टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे की ऐसी हालत देखकर उसे अपने घर में बुला लेती है। कुछ दिनों तक बारिश लगातार होती रहती है। वे टुनटुनी चिड़िया ने बारिश से पहले ही काफ़ी सारा भोजन घर में जमा कर लिया था। अब वे कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया के मज़ेदार भोजन खूब मज़े से खा रहा था। उसे तो अब अपने घर बनाने की चिंता भी नहीं थी। एक दिन वे टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे से कहती है, कालू भाई, अब बारिशें ख़त्म हो गई है, अब आपको अपने नया घर बनाने के बारे में सोचना चाहिए। अरे टुनटुनी, मैं बना लूँगा, इतनी जल्दी भी क्या है? कहीं तुम मुझसे परेशान तो नहीं हो गई हो? कहीं मैं तुम पर बोझ तो नहीं बन गया हूँ? नहीं कालू भाई, मैं तो इसलिए कह रही थी कि मैं आपके घर बनाने में आपकी मदद कर दूंगी। वे आलसी कौवा तो टुनटुनी चिड़िया के घर से जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। टुनटुनी चिड़िया परेशान होकर कालू कौवे के उसी दरख्त पर एक घोंसला बना देती है और कालू कौवे से कहती है, कालू भाई, मैंने आपका नया घर तैयार कर दिया है। अब जाकर आप वापस अपने उसी घर में रहिए, क्योंकि मेरे बच्चे अब बड़े हो रहे हैं। यहाँ जगह बहुत तंग हो जाती है। वे कालू कौवा मुँह बनाकर वहाँ से चला जाता है और टुनटुनी के बनाए हुए घोंसले में रहने लगता है। अपने आप से कोई मेहनत करके नया घर नहीं बनाता और समय ऐसे ही बीतने लगता है। अचानक बेमौसम बरसात शुरू हो जाती है। बारिश को देखकर कालू कौवा घबरा जाता है और कहने लगता है, अरे ये क्या हो गया? फिर से बारिश शुरू हो गई। मैंने तो अभी तक अपना घर भी तैयार नहीं किया है। अब मैं कहाँ जाऊँगा? ऐसा करता हूँ, दोबारा टुनटुनी चिड़िया के घर जाता हूँ, क्या पता वो मुझे इस बार भी रख ले। ये सोच के वे कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया के घर चला जाता है। लेकिन टुनटुनी चिड़िया इस बार कालू कौवे को अपने घर पर नहीं रखती है और उसे साफ मना कर देती है और कहती है, ए आलसी कालू कौवे, तू पागल तो नहीं हो गया कि मैं तुझे हर बार अपने घर में रखती रहूँगी? तूने अपने आलसीपन के कारण अभी तक अपना घर नहीं बनाया और तू अपने आलसीपन का मजा चख और इस बारिश में भीग। ये कह के वे टुनटुनी चिड़िया दरवाज़ा बंद कर देती है। कालू कौवा अपनी आलसीपन के कारण कभी इस दरख्त पे रहता और कभी उस दरख्त पे, क्योंकि बारिश से बचने के लिए उसने अपना तो घर बनाया ही नहीं था। बच्चों, इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि हमें कभी भी किसी के आश्रय में नहीं रहना चाहिए और वक्त आने से पहले ही अपने सारे काम पूरे कर लेना चाहिए, वरना नहीं तो अंजाम कालू कौवे जैसा ही होता है। गाइस, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हाँ, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये कहानी शिमला के जंगलों की है, जहाँ एक टुनटुनी चिड़िया अपने पति बंटी कबूतर के साथ रहा करती थी। उन दोनों पति पत्नी की जोड़ी मिसाली थी। वे दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। उन दोनों की शादी को कई वर्ष बीत चुके थे, लेकिन उन दोनों की कोई संतान नहीं थी। लेकिन वे दोनों अपनी जिंदगी में बहुत खुश थे। बंटी कबूतर जंगल में जाकर मेहनत मजदूरी का काम किया करता था। आज भी बंटी कबूतर भोजन करके जंगल की ओर मजदूरी के लिए जा रहा था, लेकिन आज की उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। वे बंटी कबूतर दीवार पे ईंटें चढ़ा रहा होता है कि अचानक उसके सर में जोरों का दर्द शुरू हो जाता है और बंटी कबूतर दीवार के ऊपर से नीचे गिर जाता है। दीवार से नीचे गिरने के कारण बंटी कबूतर काफी जख्मी हो जाता है और उसके पैरों से खून बहने लगता है। पक्षी उठाकर उसे उसके घर ले जाते हैं। टुनटुनी चिड़िया बंटी कबूतर को इस हालत में देखकर बहुत परेशान हो जाती है। फिर पक्षी डॉक्टर को भी घर ले आता है। जब डॉक्टर बंटी कबूतर का चेकअप करता है तो कहता है कि इनके पैर बुरी तरह घायल हो गए हैं और ये कुछ महीनों तक बिल्कुल भी काम नहीं कर सकते। इन्हें कुछ महीनों का बेड रेस्ट लेना होगा, तभी जाकर ये सही होंगे।
और डॉक्टर दवाइयों का एक पर्चा टुनटुनी के हाथ में थमा देता है। ये दवाइयाँ इनको 6 महीने तक खिलानी होंगी। ये दवाइयाँ थोड़ी महंगी हैं, लेकिन इनको खिलानी होंगी। अगर आपने इन्हें 6 महीने तक ये दवाइयाँ नहीं खिलाई तो ये ज़िंदगी भर ऐसे ही लेटे रहेंगे। ये कहकर वे डॉक्टर वहाँ से चला जाता है। डॉक्टर के मुँह से ये बात सुनकर टुनटुनी चिड़िया बहुत परेशान हो जाती है, क्योंकि घर का कमाने वाला तो सिर्फ बंटी कबूतर ही था। घर में कोई जमा पूंजी भी नहीं थी। अब टुनटुनी चिड़िया को ही कुछ करना था। वे टुनटुनी चिड़िया बंटी कबूतर से इजाज़त लेकर अमीर पक्षी कालू सेठ के घर पर काम मांगने के लिए चली जाती है। वे कालू सेठ और उसकी पत्नी गौरी बहुत ही चालाक और मक्कार होते हैं। वे गरीब पक्षियों को अपने घर पे काम करने के लिए तो रख लेते हैं, लेकिन उनकी तनख्वाह नहीं देते। लेकिन ये बात टुनटुनी चिड़िया को नहीं मालूम थी। वे बेचारी उनके चुंगल में फंस जाती है और कालू सेठ और गौरी कवि टुनटुनी चिड़िया की मजबूरी का फायदा उठा के उसे अपने घर पे काम करने के लिए रख लेते हैं। अब रोज टुनटुनी चिड़िया कालू कौवे और गौरी कवि के घर की खूब साफ सफाई करती। वे गौरी कवि रोज का बचा हुआ खाना टुनटुनी चिड़िया को दे दिया करती थी, जिससे टुनटुनी चिड़िया अपना और अपने पति का पेट पाल रही थी। आज महीने की आखिरी तारीख थी और बंटी कबूतर की सारी दवाइयाँ भी खत्म हो गई थी। आज टुनटुनी चिड़िया को गौरी कवि और कालू सेठ के घर पर काम करते हुए भी 1 महीना हो गया था और उसे इस बात की खुशी थी कि आज उसे पगार भी मिल जाएगी। घर का सारा काम खत्म करके टुनटुनी चिड़िया जब पगार मांगती है तो वे कालू कौवा और गौरी कवि कहते हैं, अरे कौन सी पगार, तेरा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? हमने तो तुझे तेरी मजबूरी पर तरस खाकर अपने घर पे काम करने के लिए रख लिया था कि तुझे रोज का रोज भोजन मिलता रहेगा और तेरा घर चलता रहेगा। हमें तो कोई नौकर रखने की जरूरत भी नहीं थी। वो तो हमने तेरी मजबूरी पर तुझ पर दया खाकर तुझको रख लिया था। हम तो किसी भी नौकर को पगार नहीं देते, सिर्फ भोजन देते हैं। पक्षियों ने तुझे बताया नहीं क्या हमारे बारे में? चल अब निकल यहाँ से और कल से हमारे घर पे काम के लिए मत आना, आई बड़ी पगार लेने वाली। कालू सेठ के मुंह से ये सारी बातें सुनकर टुनटुनी चिड़िया बहुत निराश हो जाती है और उदास मन से अपने घर की ओर जाने लगती है। रास्ते में उसे एक साधु बाबा नजर आते हैं। वे टुनटुनी चिड़िया उन साधु बाबा के पास चली जाती है और उन्हें अपनी सारी समस्या बताती है। टुनटुनी चिड़िया की सारी समस्या सुनकर साधु बाबा को उस पर बहुत दया आती है। वे साधु बाबा टुनटुनी चिड़िया से कहते हैं, बेटी तू चिंता मत कर, इस दुनिया में बुरे लोगों के साथ साथ अच्छे लोग भी हैं। बेटी मैं तुझे कालू कौवे से तो तेरा पैसा वापस नहीं दिला सकता, लेकिन मैं तुझे ये जादुई लीची दे रहा हूँ। तू इस जादुई लीची को ले जाकर अपने घर के आंगन में बो दे। फिर वे साधु बाबा टुनटुनी चिड़िया को एक जादुई लीची देते हैं। इस लीची को बोते ही तुम्हारे घर के आंगन में लीचियों के ढेर सारे दरख्त निकल आएंगे और इन लीचियों की सुगंध इतनी अच्छी होगी कि पक्षी खुद दूर दूर से तुमसे ये खरीदने के लिए आएंगे। तुम्हें इन्हें बेचने के लिए भी जाना नहीं पड़ेगा। टुनटुनी चिड़िया साधु बाबा का धन्यवाद करके वे लीची अपने घर के आंगन में ले आती है और उसको बो देती है। वे टुनटुनी चिड़िया सुबह उठकर देखती है तो उसके घर के आंगन में ढेर सारे लीची के दरख्त लगे होते हैं और उन दरख्तों पर ढेर सारी लीचियाँ भी लगी होती हैं। और ये सब देखकर टुनटुनी चिड़िया बहुत खुश होती है और कुछ ही देर में ढेर सारे पक्षी लीचियों की सुगंध सूंघकर टुनटुनी चिड़िया के घर पर जमा हो जाते हैं और टुनटुनी चिड़िया से कहते हैं, टुनटुनी बहन तुम्हारी लीचियों की सुगंध तो बहुत अच्छी है, न जाने खाने में कितनी मज़ेदार होगी। मुझे 5 किलो लीची दे दो और ये लो पैसे। इसी तरह से पक्षी दूर दूर से आकर टुनटुनी चिड़िया से लीची खरीदने लगते हैं। और कमाल की बात तो ये है कि टुनटुनी चिड़िया के बाग से लीची कभी ख़त्म ही नहीं होती, क्योंकि साधु बाबा की दी हुई लीची जादुई थी। जैसे ही पक्षी लीची खरीद कर ले जाते हैं, दोबारा दरख्तों पर लीची लग जाती है और उन लीचियों को बेचकर टुनटुनी चिड़िया तो अब बहुत अमीर हो जाती है और अपने लिए एक सुंदर सा घर खरीद लेती है और अपने पति के साथ उस घर में खुशी खुशी रहने लगती है। और कालू कौवा जिस घर पर घमंड करता था, उसे कारोबार में नुकसान होने के कारण अपने घर को बेचना पड़ता है और आहिस्ता आहिस्ता उनका सब कुछ खत्म हो जाता है और अब वे दोनों पति पत्नी तरक्की एक शाख पर घोंसला बनाकर उसमें रहते हैं। यूं कालू कौवे और गौरी कवि को उनके किए की सजा मिल जाती है। बच्चों, इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि जीत हमेशा अच्छाई की होती है और बुराई हमेशा हार जाती है। गाइस, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हाँ, हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें।